ऋतु का आगमन हो गया है और सर्दियों में अक्सर हमको खांसी जुकाम बहुत तेजी से क्लिक करता है। ऐसे लोग यदि पानी में गुनगुना पानी लें, गर्म पानी जितना वो ले सकते हैं, उसमें पुदीना, तुलसी और काली मिर्च खूब पका लें और उसको गुनगुना हम नींबू का रस डाल करके सेवन करते रहें। हमको खांसी जुकाम से तो निजात मिलता ही है, साथ ही साथ हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। यदि किसी व्यक्ति की नाक में या छाती में बहुत बलगम जम रहा हो, उसको भी बहुत लाभ मिलता है। साथ में यदि वह व्यक्ति गर्म पानी की भाप लेता रहे तो और तेजी से उसको लाभ मिलता है। धन्यवाद।